So we will start right from where we left in the last class. पीछे वाले लोग शांति मेंटेन रखेंगे, ठीक है? पीछे वाले लोग शांति मेंटेन रखें। ओके, सो इन द लास्ट क्लास व्हाट वी हैव सीन, वी हैव क्रिएटेड अ पॉइंट क्लास, राइट? एंड Let me just open it. So this point class, we have taken the idea that it's going to be a 2D point class in two dimensional with x and y coordinates. And then we have defined two constructors. One is a knower constructor, right? This is a knower constructor, but not a default constructor. Then we have created a twoer constructor that takes two arguments. Then we have created some getters and setters and the print point method, which is going to print in bracket the coordinates x and y, the value of the coordinates x and y. Simple. Then we try to extend this idea that we are going to draw on a canvas a 2D line. So the line is defined from the start point and the end point. So essentially, I just needed two points to define a line. So the way the point is composed of two coordinates x and y, similarly the line is composed of two points, the start point and the end point. So jahan bhi main composed ki baat karunga, it is composed of, so that means one class has got instances of the other two classes or the variables, whether it be primitive or a instance variable. Okay. Similarly, we have created constructor for line, and in the case of line, we do not have an idea of no-or constructor because a line without a point cannot exist. We do not have an idea that doesn't make sense of having one-or constructor because a line with a single point also doesn't make sense, neither from the point of view of the line class or from the mathematical point of view. Because if there is just one point, it's just a point. It's not going to be a line, right? So all we can do is we can have two points, the start point and the end point. So the constructor that makes sense is a 2R constructor, one that takes two instances of points. That means the class defined is point here in the parameter list, and the other that takes the coordinates in the coordinate system x1, y1 and x2, y2. X1, Y1 means we are talking about a start point, and X2, Y2 means we are talking about the end point. And this is what we have done in the code. This dot start point dot set X is equal to X1. This dot start point dot set Y is equal to that we have passed Y1 over here. Similarly, this dot end point dot set X is X2, and this dot end point dot set Y we have passed Y2. So we have essentially set the X1 and Y1 coordinates to start point and X2 and Y2 coordinate to end points, right? Similarly, we have constructed the getter and setter methods for the start and the end points. Okay. Now, moving ahead, we have also discussed that if we want to draw a 2D triangle, for example, then in that case we can say that a triangle is composed of three lines. Right? A triangle is composed of three lines. So if we will create a class triangle, then that class, what we can expect is the three instances of lines. Like for example, if I want to create a triangle, new class, and that the name of the class is triangle, no matter what kind of triangle it is, okay, I just need three lines. Okay, so I will say line 1, this is the first line. Fine. Line 2, this is the second line, and then line 3, sorry, this is the third line, right? And then we can accordingly generate the constructors as well as the getter and setter methods. Source generate getter and setters is here, right? And generate constructor using field is here. So generate constructor using field, I will select all these three lines because we need to initialize three lines. And then we can say generate
then this constructor is going to, let me just remove this super because it doesn't make sense as of now. We have not discussed what super is. So it will take three line arguments of the type line. Okay. So that's how this constructor is defined. And then we can say, we can also generate the getter and setter. We will just right click on the iter pane. We will go to the source, and the same way we will generate getter and setters for all these three lines. And moreover, we should also have defined this lines as private, because we want to make sure this is in line with what? Data heading principle. Ticket. Private. Rest everything is public. The behavior is public. Okay. So yeah, ideas. We can extend this idea to any number of say shapes, a 2D shape like a square or rectangle or circle. A circle, how a circle can be defined? Radius is a line. So I can use the line class, and center is what? Center is a point essentially. So if I have got a point and a line, we can just define a circle, so on. Then up till now, whatever we have discussed is in terms of composition, that is, has a relationship. Okay, point has a 2D point has two coordinates, a line has two points, the start point and end points, a triangle has three lines, right? Line 1, line 2, and line 3. A circle will have a line which is a radius, and a center point which is a point, instance of point class. ठीक है, तो आपने देखा कि हमने बिल्डिंग ब्लॉक पहले बना लिए, which is point, and then from building point line बनाया, line से फिर different shapes हम बनाते जा रहे हैं. ठीक है, तो bricks से आप brick ऊपर brick, आपने wall बनाया, wall से कमरा, कमरा से घर, इस तरीके से बनाते हैं ना, same idea. ठीक है, so everything goes with the has a relationship, that is composition. Now when we try to have this project extended for a 3D shape. Now when 3D shape will come, we will start right from the first brick, that is point. So now my point should have a third dimension, which is the Z dimension, right? So we have defined point 3D, and in point 3D we have just defined one variable Z, right? Because we can always get the two X and the Y coordinates from point class through inheritance, right? So to apply inheritance, what we have to do is we have to define public class point 3D. This is the 3D class, 3D point class. It extends point class. So whatever is there in the point class, that will become the part of point 3D class. So that means X and Y coordinates are the part of point 2D class, that is point class. They will become automatically the part of point 3D class, and all we need is an extension to that definition with the Z dimension, and along with that the getter and setter of Z dimension, the behavior, the variables and the behavior. So that is why we also called point 3D is what? It's a child class. Point is what? It's a parent class, right? Child class is an extension of the parent class. Was clear, okay? We use the keyword extends. The child class extends point class, and we also say the child class is a parent class, that is, a point 3D is also a point. Make sense? Yes. ठीक, इसको simpler example से भी देखेंगे अभी, इसको अच्छे समझेंगे, ठीक है? इसका application क्या होता है code पर, वो समझेंगे. तो अभी तक हम बात कर रहे थे composition की, अब हम बात कर रहे हैं inheritance की. Composition में जब बात कर रहे थे, has a relationship की बात कर रहे थे, वहां पे composed और composite आ रहा था term. ठीक है, यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं तो इनहेरिटेंस की बात कर रहे हैं, तो इसमें इज़र रिलेशनशिप आ रहा है, और इसमें पेरेंट क्लास और चाइल्ड क्लास की बात हो रही है. ठीक है, तो पॉइंट 3D इज द चाइल्ड क्लास, एंड द क्लास विच इट इज एक्सटेंडेड फ्रॉम इज द पॉइंट क्लास विच इज द पेरेंट क्लास. ठीक है, तो एक्सटेंड करने का मतलब दो हुआ, एक तो ये हुआ कि आप इनहेरिट कर रहे हो पेरेंट क्लास से. ठीक है, वो एक्सटेंशन नहीं है, वो इनहेरिटेंस ही है. और एक्सटेंशन का मतलब क्या हो गया, आप उसमें कुछ और भी एड कर रहे हैं उसकी डिफिनेशन में. Now, then it becomes the extension. ठीक है, फिर इस सेंस में अगर हम पॉइंट 3D को एक्सटेंशन कहेंगे, तो पॉइंट को क्या कहेंगे? पेरेंट चाइल्ड तो कहेंगे, सुपर क्लास, सब क्लास भी कहेंगे, अनदर सिनोनिम. ठीक है, लेकिन इस तरह पूछ रहा हूं कि मैं पॉइंट 3D को कह रहा हूं एक्सटेंशन टू द पॉइंट क्लास, तो पॉइंट क्या है फिर?
पॉइंट इज अ जनरलाइजेशन, इट्स अ जनरलाइजेशन. क्यों? क्योंकि वहां पे कॉमन चीज है. 40 पॉइंट होगी तो वो भी क्या करेगी, 3D क्वेश्चन करेगी, वो इंटर्न उसने 2D क्वेश्चन किया, ठीक है, तो जनरलाइज हो गया. जैसे अगर मैं कहूं देयर इज अ एनिमल क्लास, ठीक है, एंड देयर आर सो मेनी एनिमल्स, ठीक है, लायन, काउ, गोट, फिश वी कैन कंसीडर एज एनिमल, ठीक है, सो दीज आर द एनिमल्स. तो अभी क्या हुआ कि जो एनिमल क्लास है दैट इज नॉट ए स्पेसिफिक एनिमल इन दैट केस. In that particular case, here we have point which makes sense in its existence itself. लेकिन जब हम animal की बात करें तो हम वहाँ पे it will not make sense just like if we say it's an animal, unless we specify what kind of animal it is. तो थोड़ा में दोनों definition में difference है, कैसे आप use कर रहे हैं, ठीक है. तो कभी ऐसा होगा कि कभी जो parent class है that will in its individuality it will make sense, and sometime it will happen that the parent class may not make that sense in its existence, ठीक है, unless and until it is extended by some child class. तो मैं animal कह रहा हूँ तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कौन से animal की बात कर रहा हूँ. तो वहाँ पे जो class में animal class के अंदर जो variables define करेंगे, data define करेंगे, और फिर जो उनके ऊपर method define करेंगे, वो variables और method जो होंगे वो ऐसे होंगे जो सारे animals पे applicable हो, ठीक है, जैसे eat, run, ठीक है, इस तरह के हाँ जो behavior है वो सब पे applicable हो, ठीक है, clear. अब अगर मैं स्विम कहूं तो स्विम इज ओनली एप्लीकेबल टू फिश. द फिश क्लास विल एक्सटेंड एनिमल बट इट विल हैव एन एक्सटेंशन ऑफ द स्विम बिहेवियर. वहां पे स्विम अलग से मेथड बन के आएगा, वो एनिमल क्लास से इनहेरिट होकर नहीं आ रहा है. बात समझ आ रही है, क्लियर? तो जो पेरेंट क्लास है उसको हम जनरलाइजेशन बोलते हैं, दैट इज जनरलाइज्ड कोस्ट. जब भी आपको कॉमन कोड रखना हो उसको आप पेरेंट क्लास मूव कर देंगे जो सब पे एप्लीकेबल हो. और जो चाइल्ड क्लास है उसमें एक्सटेंशन होता है. जनरलाइजेशन एंड एक्सटेंशन आर दीज टू इंपॉर्टेंट टर्म्स. सो द वे वी सेट पॉइंट थ्री डी इज अ पॉइंट. सिमिलरली इन द एग्जांपल ऑफ एनिमल एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ एनिमल वी कैन से लायन इज अ एनिमल, राइट, लायन इज अ एनिमल, कैट इज अ एनिमल, डॉग इज अ एनिमल, फिश इज अ एनिमल, अ बर्ड, बर्ड स्पेसिफिक बर्ड से फॉर एग्जाम्पल लेट्स से हेन इज अ एनिमल, ठीक है, डिपेंड्स अपॉन माई डेफिनेशन ऑफ एनिमल, ठीक है. So these are all animal, but can we say the reverse, the vice versa? Animal is a lion, not true. Animal is a cow, may not be true. Similarly, a point is essentially a 3D point, not true. ठीक है. अब ये जो मैं कह रहा हूँ कि इस relationship के word में कह रहा हूँ कि child को मैं कह रहा हूँ is a parent. ठीक है. Point 3D is a point. Cow is a animal. Goat is an animal. इसका कोड में इंप्लीकेशन भी होता है. कैसे होता है देखे, आइडिया है किसी को कैसे होता है? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में कभी इसको इसको कभी देखा है इस नजरिए से? चलिए एग्जांपल वही एनिमल का एग्जांपल लेके देखते हैं, ठीक है. लेट मी क्रिएट अ न्यू प्रोग्राम, न्यू प्रोजेक्ट, एंड देन वी विल कम बैक टू दिस पॉइंट, दिस एप्लीकेशन, द ड्राइंग एप्लीकेशन. न्यू प्रोजेक्ट, डेमो इज ए रिलेशनशिप, ठीक है. ये हमने नया प्रोजेक्ट बनाया है ना, कुछ अजीब सा हो गया है पढ़ने में, कोई बात नहीं, रिफैक्टर करें. फाइन. अब इसमें चूंकि जावा 18 मेरा था एरर दिखा रहा है, जस्ट लेट मी फिक्स इट क्विकली. प्रॉपर्टीज जावा बिल्ड पाथ कहाँ मिलेगा भाई बताओ, ये है ना, मूव कर दें यहाँ से, एड लाइब्रेरीज, जेडीके सिस्टम लाइब्रेरी, जेडीके 20 दिखा रहा है, ठीक है, फिनिश. जेडीके 20 आ गया मेरे पास, एरर गई. नाउ लेट्स क्रिएट अ पैकेज, न्यू
package. Let me say the package name is zoo. I'm talking about zoo animal. Okay. Finish. New class. ये बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है, मैं अक्सर देता हूँ क्लास में, ठीक है. एनिमल क्लास. यह बीसी वाले बच्चे हैं ना, जिन्होंने मुझसे बीसी में पढ़ रखा है जावा, तो आप लोग को याद है, आप कोड में आगे बताना, ठीक है. ये बन गया हमारे पास एनिमल क्लास, राइट. अब एनिमल क्लास में कुछ कॉमन बिहेवियर हम डाल देते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल पब्लिक क्या एनिमल कलर टाइप ऑफ एनिमल, चलो वेरिएबल डाल देते हैं, हर्बीवोरस टाइप का इस ना, तो उसको टेक्निकल टर्म में क्या बोलते हैं, साइंस के टर्म में क्या बोलते हैं उसको, उसका जनरल नाम क्या है, हर्बीवोरस है कार्निवोरस है, तो क्या बोलते हैं, चलो टाइप ही हम कर देते हैं, ठीक है, स्ट्रिंग टाइप, ठीक है. पब्लिक वर्ड ईट मेथड, ओके. सिस्टम एनिमल ईटिंग, व्हाट इज ईटिंग वी डोंट नो, ठीक है. नाउ वी कैन से पब्लिक वर्ड मूव, we do not know whether it's running, it's swimming or it's flying. We can say is it's moving, right? Generalized code, ठीक है? Well, is moving, ठीक है? Now, let me create a few child classes of this class. That is the extension, for example. Let me say cat. Now this cat, I will say it extends animal class, ठीक है. As soon as we write this, we are done with it, ठीक है. Everything whatever is there in the animal class, as of now there is just one property and two behavior, they become the part of the cat class, ठीक है. अभी हम इसमें और कुछ नहीं लिख रहे हैं. Let me create another few classes which are child to this cat class. Let me animal class. Let me say lion. Lion. अच्छा यहीं पे हम बता भी सकते हैं कि ये किससे extend करेगा. अभी देखिए यहाँ क्या लिख करके आ रहा है. Super class का नाम क्या है? Super class मतलब parent class, right? या तो parent class और child class कहेंगे, ठीक है? या super class sub class भी कहेंगे, ठीक है? तो parent class को ही super class कहा जा रहा है, ठीक है? तो सुपर क्लास अभी क्या लिख करके आ रहा है? जावा डॉट लैंग डॉट ऑब्जेक्ट. इसको मैं चेंज कर दूं यहां से डायरेक्टली एनिमल क्लास में, ठीक है. एंड देन ये ऑटोमेटिकली इतना कोड जनरेट होकर के आ जा रहा है, मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है. कंट्रोल. देन लेट मी से अनदर क्लास से फिश. नाउ फिश, अब उसकी जितने चाहो चाइल्ड क्लास बना लो, वो तो मल्टी आपका लेवल हो जाएगा ना. ठीक ठीक है. अब एक बनाते हैं टेस्ट क्लास, ठीक है. बना दीजिए मेन. फाइन. इफ आई से एनिमल ए इज इक्वल टू न्यू एनिमल, ठीक है. सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंटलन ए डॉट इट. इट में क्या था, हमने क्या करा था? अच्छा वाइट करा था, ठीक है. तो रिटर्न नहीं कर रहा है वो बेसिकली कुछ, इसलिए ऐसा कर रहा है. तो हमें सिस्टम डॉट ऑफ प्रिंटलन डालने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली हम बोलेंगे ए डॉट इट डाल देंगे, ठीक है ना. इसको हटाइए आप,
a dot height, right? ये कोड सही है, रन करें तो क्या आउटपुट मिलेगा? एनिमल इज ईटिंग, सिंपली इतनी करा था, एनिमल ईटिंग, ठीक है, इतनी करा था हमने, ठीक है। अगर इसकी जगह हम बनाते हैं अब लॉयन का ऑब्जेक्ट, लॉयन एल इक्वल टू न्यू न्यू लॉयन, ठीक है, फिर लॉयन के पास हमने क्या डिफाइन करा है? कुछ भी नहीं, बट इट एक्सटेंड फ्रॉम एनिमल, एक्सटेंशन अभी इसके पास नहीं है, बट इनहेरिटेंस इसके पास है अभी, ठीक है। यानी ये जो कुछ आपने एनिमल क्लास के अंदर जो कुछ बिहेवियर वगैरह डिफाइन कर रखे हैं और विजिबल है, वो सारे हम यहाँ से लॉयन के ऑब्जेक्ट पे भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम कहेंगे L dot eat, क्या आउटपुट मिलेगा? एनिमल ईटिंग, दोनों में सेम आपको रिस्पॉन्स मिल रहा है, क्योंकि जो लॉयन ऑब्जेक्ट पे, भले ही ऑब्जेक्ट जो है लॉयन का है, ईट मेथड जो कॉल हो रहा है वो किसका कॉल हो रहा है? वो एनिमल क्लास का कॉल हो रहा है, क्योंकि लॉयन एक्सटेंड कर रहा है एनिमल को, तो इसका मतलब लॉयन के अंदर वो सारे मेथड्स, बिहेवियर और वेरिएबल्स आ गए हैं जो कि विजिबल है और जो कि एनिमल के अंदर मौजूद है। तो हम उनको डायरेक्टली डॉट ऑपरेटर लगा करके उनके ऑब्जेक्ट के रेफरेंस वेरिएबल पे कॉल कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, राइट, फाइन। तो यहां तक तो ठीक है। अगर हम कहें कि लॉयन के अंदर जो ईट मेथड है, लॉयन क्या खाता है? मीट खाता है। तो अगर हम कहें कि वी आर गोइंग टू डिफाइन आवर ओन ईट मेथड, पब्लिक वॉइड ईट, यू हैव टू मेक श्योर यू द सिग्नेचर डजंट चेंजेस, एंड व्हेन द सिग्नेचर डजंट चेंजेस द नंबर ऑफ पैरामीटर आल्सो डजंट चेंजेस, ठीक है। तो ईट में कोई पैरामीटर था? नहीं था। अगर पैरामीटर चेंज हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा? ओवरलोडिंग बन जाएगा, ठीक है। हम ओवरलोडिंग नहीं कर रहे हैं, हम एग्जैक्टली सेम मेथड लिख रहे हैं, ठीक है। नाउ वी आर गोइंग टू गिव इट द गिव इट अ डिफरेंट बिहेवियर, दैट मीन द कोड दैट वी आर गोइंग टू राइट इनसाइड द बॉडी इज गोइंग टू बी डिफरेंट फ्रॉम द कोड दैट इज डिफाइंड इन द ईट मेथड ऑफ द एनिमल क्लास, ठीक है। तो जस्ट फॉर द सेक ऑफ डिफरेंस लेट मी से द लाइन क्लास प्रिंट्स इन द ईट मेथड लाइन ईटिंग मीट, दैट्स इट, ठीक है। अब जो हमारा कोड अभी तक चल रहा था, ठीक है, ये कोड क्या प्रिंट कर रहा था? दोनों ही केस में एनिमल ईटिंग प्रिंट कर रहा था, राइट। इसको हम दोबारा से चला के देख लेते हैं, डिफरेंस आ गया। व्हाट इज द डिफरेंस? पहला जो ऑब्जेक्ट है वो किसका है? एनिमल क्लास का है, इसलिए जो पहला ईट मेथड का जो रिस्पॉन्स आया या ईट मेथड के थ्रू जो प्रिंट हुआ वो क्या प्रिंट हुआ? एनिमल ईटिंग प्रिंट हुआ। लेकिन दूसरा, चूंकि लॉयन का इंस्टेंस है, जब तक हमने लॉयन के अंदर ईट मेथड डिफाइन नहीं कर रखा था तब तक वो एनिमल क्लास से इनहेरिटेड मेथड ईट जो था उसको यूज कर रहा था। तो पहले क्या हो रहा था? एनिमल ईटिंग ये भी प्रिंट कर रहा था, यानी ये वाला ईट मेथड एल डॉट ईट, है ना। लेकिन जैसे ही हमने अपना ईट मेथड लॉयन क्लास के अंदर डिफाइन कर दिया, यानी पुरानी जो ईट मेथड की डिफिनेशन जो एनिमल क्लास से इनहेरिट होकर आ रही थी उसको एक तरह से चेंज कर दिया, और चेंज करने को ही लिटरल टर्म में बोलते हैं ओवरराइड कर दिया, है ना, ओवरराइड कर दिया, यू हैव चेंज समथिंग, ठीक है। द हाई कोर्ट ओवरराइड्स द ऑर्डर ऑफ द लोअर कोर्ट, ठीक है ना, द सेम कंसेप्ट, चेंज कर दिया। तो जैसे ही आपने चेंज कर दिया तो अब कंट्रोल कौन लेगा? जो नीचे वाला चाइल्ड क्लास का चेंज मेथड है। क्यों? क्योंकि सिंपल सी लॉजिक है, अगर मैं इनसे कहूं मुझे एक चेयर लाके दीजिए, एक चेयर इनके पास रखी है, एक चेयर लास्ट में रखी है, ये कौन सी चेयर लाके देंगे? पास वाली। तो अगर लॉयन क्लास के अंदर खुद अपना ईट मेथड है जिसको आपने ओवरराइड कर रखा है, यानी पुराने मेथड को चेंज कर रखा है, तो वो पास वाला मेथड उठाएगा, उसके अब्सेंस में वो जाके देखेगा पेरेंट क्लास का ईट मेथड, ठीक है। अगर लॉयन क्लास के अंदर ये जो ईट मेथड मैंने अभी अभी लिखा है ये अगर नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल ये गायब है, उस केस में ये कहां जाएगा? एनिमल क्लास के पास जाएगा, पूछेगा वहां पे ईट मेथड है क्या? ईट मेथड है तो उस ईट मेथड को रन करेगा, राइट, क्योंकि एनिमल क्लास से उसने इनहेरिट कर रखा है, उसको एज अ गिफ्ट मिला हुआ है, राइट।
लेकिन अगर वो गिफ्ट नहीं मिला है और यहाँ पे मैंने गिफ्ट मिला भी है और उसके बावजूद मैंने यहाँ पे उसको रीडिफाइन कर रखा है, जिसको हम ओवरराइडिंग कहते हैं टेक्निकल टर्म में, तब क्या होगा, जो करीब वाला इट मेथड है उसको प्रेसिडेंस मिल जाएगी। और करीब वाला कौन सा है, जो इस क्लास के अंदर डिफाइन है। क्लियर है? ओके, तो अगर नहीं होता तब क्या आता आउटपुट, एक बार फिर से चला के देख लीजिए। इन बोथ द केस यू विल गेट एनिमल ईटिंग। अगर है तब क्या आएगा, लॉयन ईटिंग मीट, राइट, सेकंड केस में। गाइस समझ में आ रही बात? दिस इज व्हाट वी कॉल एज मेथड ओवरराइडिंग। सो व्हेन अ चाइल्ड क्लास इनहेरिट्स अ पर्टिकुलर मेथड from its parent class but decides to give its own version or its own definition or rather redefinition I will say of the same method, then that is called as method overriding. In that case the signature of the method doesn't changes, that means neither the return type will change, right, nor the parameter list will change. Theek hai? In the case of method overloading that was there in your first sessional, what happened, they are different method with the same name, but either the parameter list of the method differs in number or differs in type. ठीक है, तो वो फिर same method नहीं रह जाता है, overloaded method कहलाएंगे। यहाँ पे उस method को हमने change ही कर दिया with the same signature. ठीक है, अगर हमने इसकी जगह ऐसे करा होता eat, इसकी जगह हमने कहा होता string food, और यहाँ पे हम meat की जगह हम कह रहे होते delete प्लस फूड। ठीक है, अभी देखिए टेस्ट जू में क्या हुआ, यहां पे वही आएगा। थोड़ी कंफ्यूज हो जाएंगे इसलिए मैं थोड़ा सा उस पर रुक रहा हूं। यहां पे मैं दूंगा तो वो फिर ओके। एनीवेज, सो इफ वी वुड हैव डन दैट वे देन दिस ईट मेथड इज व्हाट, इट्स नॉट एन ओवरराइडिंग बिकॉज द सिग्नेचर चेंजेस, इट वुड बिकम द ओवरलोडेड मेथड। ठीक है, अभी मैं इसको कैसे यूज कर सकता हूं, आपने एल डॉट ईट यूज किया, फिर दोबारा से आप एल डॉट ईट कॉल करिए और दूसरा मेथड आपको दिख रहा है ड्रॉप डाउन में, दोनों आप यूज कर सकते हैं, राइट। इसको आपने कहा कि भाई लेट मी से मीट, अब ईट मेथड दो बार कॉल हो रहा है और दोनों बार किससे कॉल हो रहा है, लॉयन के ऑब्जेक्ट पे कॉल हो रहा है। पहला वाला जो ईट मेथड है वो नो आर्ग मेथड है, वो नो आर्ग मेथड है, एंड यू डू नॉट हैव द नो आर्ग मेथड डायरेक्टली इन द लाइन क्लास, बट इट डज हैव द नो आर्ग ईट मेथड विच इज बींग इनहेरिटेड फ्रॉम द एनिमल क्लास, सो द कंट्रोल विल गो इन दैट केस टू दैट ईट मेथड, राइट। And now this is the overloaded method that takes one parameter, yani one arg method, right? Eat method. And in the second case, we are running this one arg method. So it will, the first method will print animal eating, the second method will print animal eating meat. हाँ, वो मैंने कहा ना, देखिए overriding में सबसे पहले जो करीब वाला मसला है, जो सबसे करीब का मेथड है वो प्रेसिडेंस लेगा, ठीक है ना। ऐसा भी होगा लॉ, फॉर एग्जांपल मैं इसका एक और चाइल्ड बनाता हूं, ठीक है, तो एक और बना के आपको दिखाता हूं, सेम कंसेप्ट रिपीट होगा आपका। मैंने एक और क्लास बनाया, हाँ वही बता रहा हूं, देख लो, अभी देख लो, देखो मैंने क्लास बनाई वाइट लाइन, ठीक है, इट एक्सटेंड्स लॉइन, ठीक है, वाइट लाइन का पेरेंट क्लास क्या है, लॉइन है, लॉइन का पेरेंट क्लास क्या है, एनिमल है। अभी मेरे पास एनिमल में भी ईट मेथड है विथ नो आर्गुमेंट, ठीक है, लॉइन में जो ईट मेथड है दैट इज विथ वन आर्गुमेंट, इसको मैं रिमूव कर देता हूं, ठीक है, इसको भी मैं नो आर्गुमेंट कर देता हूं ताकि ओवरराइडिंग हो जाए, ठीक है। And let me say it's print, it is printing animal eating meat itself, right? इसके पास भी overridden eat method हो गया।
Now let's say that white lion has a eat method, which is a grandchild, right? Public void eat and it's simply print. White line है तो sophisticated है, ठीक है, तो इसको बोल देते हैं line is sophisticated. घास खाएगा, ये कौन सा फंडा है भाई, इज ईटिंग, चलो भाई ये ठंडी जगह का है तो फ्रोजन मीट या पैकेज मीट, ठीक है, कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं है, ठीक है. तो अब टेस्ट डू क्लास में हम जाते हैं. ये मेथड तो आपको एरर दे रहा है, क्यों दे रहा है, क्योंकि हमने वन आर पैरामीटर वाला ईट मेथड रिमूव कर दिया है, ठीक है. अब अगर हम इसकी जगह एक क्लास डिफाइन करें, वाइट लाइन, वाइट लाइन डब्ल्यू एल इक्वल टू न्यू वाइट लाइन, राइट, डब्ल्यू एल डॉट ईट मेथड, क्या आउटपुट होगा बताइए. ये वाला ईट मेथड मैं हटा देता हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो आपको, ठीक है, सिर्फ एक ही आउटपुट आएगा आपके पास. अच्छा, दो बार हमने कॉल कर रखा है इसलिए दो आ रहा है, इसको हटा दिया. लाइन इट इजिंग फ्रोजन मीट, क्योंकि अब जो ईट मेथड जो वो पिक कर रहा है वो कौन सा कर रहा है, लाइन वाला नहीं कर रहा है या एनिमल वाला नहीं कर रहा, बल्कि वर्ड लाइन लाइन वाला जो ईट मेथड है वो पिक कर रहा है, राइट. अगेन द सेम सेम फंडामेंटल, अगर इसके पास ईट मेथड है सबसे करीब तो वो उठा के देगा, अगर नहीं होता तो नहीं. वो किस चीज की बात कर रहा है ना, वो चीज मैं बता दे रहा हूँ. वो चीज क्या है, ये जो ऑब्जेक्ट बन रहा है वो चीज है, ठीक है, यानी इस ऑब्जेक्ट के हिसाब से आप देखेंगे कि उस ऑब्जेक्ट में वो मेथड डिफाइंड है कि नहीं है. अभी इस ऑब्जेक्ट से मैंने ईट मेथड हटा दिया, वाइट लाइन में अब ईट मेथड नहीं है. किसके पास ईट मेथड है, इसके सबसे करीबी पेरेंट क्लास, सबसे करीबी जो पेरेंट क्लास है इसके पिताजी के पास, दैट मीन्स लाइन, है ना. तो अभी जो हमें आउटपुट मिलेगा वो किससे मिलेगा, लॉयन ईटिंग मीट. मान लीजिए लॉयन के पास भी नहीं होता, यहां से भी गायब होता, इसको भी सेव कर दिया, तब कहां से उठाता वो कोड, आपको चेंज नहीं हो रहा है, मतलब ये जो ये वाला कोड है क्लाइंट कोड है, ये चेंज नहीं हो रहा है. अब देखिए सबसे ऊपर पहुंच गया एनिमल ईटिंग, ठीक है गाइस, क्लियर, ओके. अच्छा, इस सबको मैं फिलहाल कमेंट में डाल दे रहा हूं, ठीक है, सोर्स एड ब्लॉक कमेंट, कोड शेयर कर दूंगा, आप कमेंट हटा के भी इसको आगे पढ़ना. अब हम वापस आते हैं अपने पुराने क्वेश्चन पे, जो हम कह रहे थे कि कैट इज अ एनिमल, लायन इज अ एनिमल, वाइट लायन इज अ लायन, वाइट लायन इज ऑल्सो एन एनिमल, करेक्ट है. लायन एनिमल इज नॉट नेसेसरली अ लायन, ठीक है, एनिमल इज नॉट नेसेसरली अ वाइट लायन, यानी रिवर्स ऑर्डर में वाइस वर्सा हम बात कर रहे हैं तो नहीं होगा. कोड इम्प्लीकेशन क्या होगा इसका, कोड इम्प्लीकेशन ये होगा कि मान लीजिए कि अब तक जो हम कर रहे थे वो कैसे कर रहे थे, एनिमल ए इक्वल टू न्यू एनिमल, इक्वल टू के दोनों साइड एनिमल दिख रहा था आपको, लायन इज इक्वल टू न्यू लायन दिख रहा था, है ना, वाइट लायन इज इक्वल टू न्यू वाइट लायन दिख रहा था. अब हम उसको चेंज करने जा रहे हैं, अब हम कहेंगे एनिमल ए इज इक्वल टू न्यू एनिमल कहे, वो तो अपनी जगह सही है, ये एनिमल ए टू इसको इवन कर दे रहे हैं, ठीक है, ए टू इज इक्वल टू न्यू लॉयन कहे, ये भी सही है. इसका मतलब पेरेंट क्लास के रेफरेंस वेरिएबल से हम चाइल्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को रन टाइम पे रिफर कर सकते हैं, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है. यहाँ पे दोनों इक्वल टू की जो लेफ्ट साइड है ये क्या है, डिक्लेरेशन है,
और राइट साइड पे क्या है, इंस्ट्रक्शन है टू क्रिएट अ न्यू ऑब्जेक्ट बाय कॉलिंग दिस पर्टिकुलर कंस्ट्रक्टर व्हिच डजंट टेक्स अ पैरामीटर एट द रन टाइम, जब प्रोग्राम रन करेगा, ये उसके लिए इंस्ट्रक्शन है। तो इस लाइन में, लाइन नंबर 12 में क्या हो रहा है, टाइप तो बोल रहे हैं कि एनिमल का है, लेकिन ऑब्जेक्ट जो बनेगा रन टाइम में उसका इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि वो लाइन का चाइल्ड क्लास का बने। ठीक है, हम चाहते थे इस आइडिया को फर्दर एक्सटेंड कर लें, एनिमल ए थ्री इज इक्वल टू न्यू वाइट लाइन कर लिया। ठीक है, फाइन। सो दैट मीन्स वी कंक्लूड दैट द पेरेंट क्लास रेफरेंस वेरिएबल कुड बी यूज्ड टू रिफर टू द ऑब्जेक्ट ऑफ द चाइल्ड क्लास और द चाइल्ड क्लासेस इन एनी लेवल ऑफ इनहेरिटेंस। समझ में आ रही बात, ये एक रूल बन गया हमारा, हम याद रखेंगे। व्हाट अबाउट रिवर्स, अभी अभी कहने का मतलब क्या है, एनिमल इज अ एनिमल पहली लाइन, लॉयन इज अ एनिमल, उधर से पढ़ना शुरू करिए, व्हाइट लाइन इज अ एनिमल। ठीक है, हम चाहते तो उसको ऐसे भी करते, लॉयन ए फोर इज इक्वल टू न्यू व्हाइट लॉयन, ये भी सही होता, कोई कंपैरिजन नहीं है। लेकिन अगर हम कहें लॉयन A5 is equal to new animal, तो ये compilation में ही error देगा हमको, ये हमें compile ही नहीं करने देगा code, क्योंकि every animal is not necessarily a lion। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है हमेशा जो reference variable का type होगा वो parent class या super type होगा, और जो object बनाएंगे या तो उसी type का same type का होगा या उसके child classes में से किसी एक child class का होगा। क्लियर हो गया, तो अक्सर क्वेश्चन एग्जाम्स वगैरह मिस करके देते हैं, डिफरेंस वेरिएबल को उल्टा करके देते हैं, पूछते हैं आपसे कि मतलब इस पे कौन सा कोड कंपाइल होगा। ठीक है, तो दिस कोड इज नॉट गोइंग टू कंपाइल, व्हेन यू हैव यूज्ड द डिफरेंस वेरिएबल ऑफ द चाइल्ड क्लास बट यू आर ट्राइंग टू क्रिएट द ऑब्जेक्ट ऑफ द पेरेंट क्लास, दैट विल नॉट वर्क। ठीक है, तो उसको इज अ रिलेशनशिप में स्टेटमेंट बोल के फिट करके आप देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा अगर शुरू शुरू में कंफ्यूजन है तो। सिमिलरली बताइए, इस लाइन को मैं कमेंट कर देता हूं, दिस विल नॉट वर्क, सो लेट मी जस्ट कमेंट इट। सो इफ आई से फिश को भी ले लेते हैं अभी, वाइट लॉयन ए सिक्स, ए सिक्स इज इक्वल टू न्यू लॉयन, कर सकते हैं नहीं कर सकते, कैसे करेंगे? रेफरेंस वेरिएबल हमेशा आपको क्या ध्यान रखना है, पेरेंट टाइप का होना चाहिए, और यह रेफरेंस वेरिएबल चाइल्ड टाइप का है, इसको हम चाहे एनिमल करना चाहे तो क्या होगा, नहीं होगा, सेम रीजन। इसको व्हाइट लाइन लिखेंगे, हैं? एनिमल को व्हाइट लाइन लिखे, हाँ तो ठीक है, आप कह रहे इसको मैं यहाँ व्हाइट लाइन लिख दूँ, है ना, है ना? भाई इट्स जस्ट लाइक क्लास ए आपने बनाया, आप कह रहे हैं कि ए स्मॉल वेरिएबल ए इज इक्वल टू न्यू ए, ये तो सेम क्लास, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, इसमें तो रेफरेंस वेरिएबल भी सेम टाइप का है और ऑब्जेक्ट भी सेम टाइप का है, यूज का क्या फायदा है वो अभी आगे देखेंगे, वो एक बड़ी लंबी कहानी है, यूज का क्या फायदा है। इनका क्वेश्चन जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, ये कह रहे हैं कि भाई अगर हम ऐसा कर सकते हैं कि पेरेंट क्लास के रेफरेंस वेरिएबल को यूज करके हम चाइल्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को रिफर करा सकते हैं तो फायदा क्या है, है ना, बताओ क्या फायदा है, नहीं तो फिर चाइल्ड का ही रेफरेंस वेरिएबल बना लेते हैं, क्या जरूरत है पेरेंट क्लास का, पेरेंट के मेथड ऑफ फीचर्स तब कॉल होंगे जब आपके चाइल्ड क्लास में वो मेथड अब्सेंट हो, ओवररिडन ना हो, तब तो उस पे जाएगा ना, जब आपने अगर देखो मैं सीधी सी बात कह रहा हूं, मैं अगर आप लाइन के टर्म में बात करो, लाइन ए फोर इज इक्वल टू न्यू लाइन कर दूं मैं, ठीक है, न्यू लाइन कर दूं, तो अगर लाइन के पास
ईट मेथड नहीं है यहां पर दिख नहीं रहा है, तो क्या उसको पैरेंट क्लास एनिमल से ईट मेथड नहीं मिला है? मिला है ना। तो चाहे हम वहां पर एनिमल ए फोर इज इक्वल टू न्यू लायन करें या फिर ए फोर लायन ए फोर इज इक्वल टू न्यू लायन करें, अगर हम कॉल करेंगे ए फोर डॉट ईट मेथड तो रिजल्ट हमें सेम ही देगा। क्या देगा? जो ओके सेमीकॉलन, जो एनिमल क्लास का ईट मेथड है उसी से रिस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि एक्सटेंड तो आपने लाइन में लगा रखा है ना, ये एक्सटेंड तो यहां लगा रखा है ना, तो इनहेरिट होकर तो आ ही गया है वो। तो चाहे हम वो दें चाहे ना दें, पैरेंट क्लास का रेफरेंस वेरिएबल दें चाहे यहाँ पे सेम क्लास का रेफरेंस वेरिएबल दें, यहाँ पे डिफरेंस नहीं बना रहा है, फायदा देखेंगे अभी। मुझे लगा शायद तुम पता है, तुम बताना चाह रही हो तो मैंने पूछ लिया, नहीं फायदा देखेंगे अभी, ठीक है। फायदा बहुत लंबी कहानी है, जहां तक पढ़ा के छोड़ूंगा उससे आगे भी अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो उसके आगे भी फायदा मतलब आपको मिलेगा, सर्च करेंगे आप तो गूगल करेंगे थोड़ा सा, ठीक। अभी इतना कंसेप्ट समझ में आ गया ना कि पैरेंट क्लास के रेफरेंस वेरिएबल को यूज करके आप चाइल्ड क्लास के किसी भी क्लास हायरार्की में किसी भी क्लास ऑब्जेक्ट को आप रिफर करा सकते हैं, ठीक है। वाइस वर्सा इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। ओवरराइडिंग समझ में आ गई, ओवरराइडिंग में मेथड कौन सा पिक होगा वो समझ में आ गया, राइट। अब जरा देखते हैं, एनिमल ए वन इज इक्वल टू न्यू एनिमल, एक हमने फिश बनाया था, राइट। फिश में एक एक्स्ट्रा मेथड डाल देते हैं, पब्लिक एनिमल ईटिंग फिश, पब्लिक वर्ड लेट्स से स्विम, ठीक है। हालांकि मूव मेथड है वहां पे, लेट्स टॉक अबाउट स्विम, इट्स अ न्यू मेथड, सो इट्स एन एक्सटेंशन, इट्स एन, कौन है भैया, जाना हो जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यदि कोई जाना है तो जा सकता है, ठीक है। किसी को जाना है तो जा सकता है, मुझे व्हाट्सएप कर दे अपना रोल नंबर, मैं अटेंडेंस लगा दूंगा, ठीक है। यही प्रॉब्लम है ना, कम से कम क्लास डिस्टर्ब तो नहीं होगा तुम लोग की वजह से, फिजूल के लिसनर चाहिए भी नहीं हमें क्लास में, ठीक है। जब ढंग से पढ़ोगे तब समझ में आएगा कि क्या पढ़ा रहा हूं। तो चलो, फिश में हमने क्या करा, स्विम मेथड डिक्लेयर कर दिया, ओके। नहीं माइक तो इसकी ऑफ, ये कुछ करता है, प्रॉब्लम करता है, नहीं नहीं इसका बटन नहीं, पावर बटन नहीं, छोड़ छोड़ जाने दो। अब अगर हम कहें एनिमल फिश इज इक्वल टू न्यू फिश, कैपिटल क्लास नेम तो कैपिटल कन्वेंशन देते हैं, गलती से अगर हो जाए तो अलग बात है, अदरवाइज कैस में देंगे, ठीक है। रेफरेंस वेरिएबल किसका है, एनिमल का है। एक्चुअल ऑब्जेक्ट जो बनेगा रन टाइम पे वो किसका बनेगा, फिश का बनेगा। अब फिश पर हम कौन कौन से मेथड कॉल कर सकते हैं, दिखा दूं एनिमल क्लास, दिखा दूं और फिश मूव इट और स्विम, मूव इट दो एनिमल से आ रहे हैं, स्विम इसमें है, एक्सटेंशन है, राइट। तीनों कॉल कर सकते हैं, जितने कॉल कर सकते हैं वो अभी दिखा देगा ड्रॉप डाउन में, देखो क्या क्या दिखा रहा है, ईट दिखा रहा है, जो अनआइडेंटिफाइड मेथड है उनको छोड़ दो, मूव दिखा रहा है, ईट और मूव कहां से आ रहा है, पैरेंट क्लास एनिमल से आ रहा है, राइट। अब कहीं पे इसमें स्विम दिखा रहा है क्या, प्रॉब्लम थोड़ी और बढ़ गई, हम समझ रहे थे कि हमारी हेल्प करेगा लेकिन यहां लग रहा है कि प्रॉब्लम कुछ और बढ़ गई।
अब जो एक्सटेंशन है वो विजिबल नहीं है. क्यों एक्सटेंशन विजिबल नहीं है? क्योंकि जो रेफरेंस वेरिएबल टाइप है वो एनिमल का है, और हम प्रॉमिस कर रहे हैं कि ये रेफरेंस वेरिएबल एनिमल टाइप का है, तो जो कुछ एनिमल में है वो तो आप एक्सेस कर सकते हैं. एनिमल के अलावा कुछ और है तो उसको कंपाइलर नहीं पहचान रहा है, एज ऑफ कंपाइलर अभी नहीं पहचान रहा. तो जब कंपाइलर नहीं पहचान रहा है तो फिश रेफरेंस वेरिएबल पर वो फिश के एक्सटेंडेड मेथड्स को कॉल नहीं करने देगा आपको. ये लिमिटेशन हुई, यहाँ पे एक लिमिटेशन हुई. फिर से रिपीट करूं, यह बात समझ में आई? देखो, एनिमल क्लास के अंदर हमारे पास दो मेथड थे, ईट था और मूव था. फिश क्लास के अंदर जो स्विम मेथड है वो ओवरराइडिंग मेथड नहीं है, ये एक्सटेंशन है. इनफैक्ट ओवरराइडिंग भी एक तरह का एक्सटेंशन ही होता है, बट वी आर नॉट ट्राइंग टू ओवरराइड एनी मेथड, वी आर जस्ट डिक्लेयरिंग एन एंटायरली न्यू मेथड. सो दैट्स अ प्योरली एक्सटेंशन, ठीक है. तो जब हमने टेस्ट जू क्लास के अंदर रेफरेंस वेरिएबल टाइप कहा कि फिश का है, तो वो इसी बात पर अटक जाएगा कि भाई अब फिश का रेफरेंस वेरिएबल है तो हमारे कॉन्ट्रैक्ट तुमसे जो हो रहा है वो इतना है कि फिश में या एनिमल में जो कुछ है, ठीक है, वही हम तुमको एसेस करने देंगे, उसके बाहर हम कुछ भी एसेस नहीं करने देंगे. अगेन अनदर रूल, ठीक है. तो कौन से मेथड आप कंपाइल टाइम पे सक्सेसफुली कंपाइल कर सकते हैं या इन्वोक कर सकते हैं? कंपाइल टाइम पे इन्वोक तो मतलब एक्चुअली रन टाइम पे होगा. कंपाइल टाइम में जितने आप सक्सेसफुली कर सकते हैं, दैट विल नॉट डिपेंड अपॉन द ऑब्जेक्ट, इट विल डिपेंड अपॉन द रेफरेंस वेरिएबल टाइप. Reference variable type, ठीक है. But in the case of overriding हमने देखा कि कौन सा eat method call हो रहा है, कौन सा overridden method call हो रहा है, that will not depend upon the reference variable type, but it will depend upon the real object that will come into picture at the runtime, ठीक है. तो वो जो overriding में जो binding हो रही है method की, कि same class का method eat method उठाएंगे या parent class का eat method उठाएंगे या उसके parent class का eat method उठाएंगे, that's happening at the runtime, and that is why we call that as dynamic binding. ठीक है. ओवरलोडिंग में क्या था? नंबर ऑफ पैरामीटर डिफरेंट थे, तो कंपाइलर को पता है कि दो पैरामीटर इस टाइप के पास कर रहे हैं तो किस मेथड से अटैच करना है. उसने जो कोड क्लास डॉट क्लास फाइल जनरेट की उसमें ऑलरेडी अटैचमेंट उसने डाल दिया, एक रिलेशनशिप डाल दी, बाइंडिंग कर दी. तो दैट इज व्हाट वी कॉल एज स्टैटिक बाइंडिंग. तो स्टैटिक बाइंडिंग में ऑलरेडी रिलेशनशिप जो है किस मेथड पे कॉल जाना है वो ऑलरेडी कोडेड है बाइट कोड में, यानी कंपाइल कोड में. यहाँ पे वो चीज कोड नहीं है, रन टाइम पे चेक होगी कि कौन सा ऑब्जेक्ट हमें मिल रहा है, उस ऑब्जेक्ट के हिसाब से कौन सा ईट मेथड कॉल होना है उस मेथड पे कॉल जाएगा. दिस इज डायनेमिक बाइंडिंग. सो विच इज फास्टर? स्टैटिक बाइंडिंग, क्योंकि वहां आधा काम आपने पहले कर रखा है, रिजॉल्व करने का काम पहले कर रखा है, कंपाइल टाइम पे हो रखा है. कंपाइल तो एक बार होगा ना, कोड रन तो हजारों बार होगा, ठीक है. तो वो काम तो आपने पहले कर रखा है. दैट इज व्हाई व्हेन जावा 1.1 एंड 1.2 वाज इंट्रोड्यूस्ड, इट वाज हाईली क्रिटिसाइज्ड फॉर इट्स वेरी पुअर परफॉर्मेंस एज कंपेयर टू C++ एंड C, ठीक है. तो जावा ने बहुत ज्यादा इस पे काम करा, बहुत सारे टेक्निक्स को यूज करा, एंड इट ट्राई टू मेक इट एज फास्ट एज इट कैन विद ऑल द फैसिलिटीज दैट इट वाज प्रोवाइडिंग. फैसिलिटीज मतलब प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंस की बात कर रहा हूं मैं. स्पेशली जो दो लेवल आपका कंपाइलेशन और इंटरप्रिटेशन होता है वो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंस को ही तो पाने के लिए होता है ना, कि आपने कोड कंपाइल किया विंडोज सिस्टम पे, इंटरप्रेट आप चाहें तो उसको ले जाकर के लाइनक्स सिस्टम पे कर लें, यूनिक्स सिस्टम पे कर लें, विंडोज में कर लें, मैक में कर लें, जिसमें चाहे उसमें कर लें, राइट, है ना. तो ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी इसकी यूनिकनेस थी, विच इज नॉट अवेलेबल इन C++, राइट. रियल टाइम एप्लीकेशन अभी भी C++ में प्रेफर्ड है. वाई? बिकॉज एवरीथिंग इज एंटायरली कंपाइल्ड बिफोर हैंड बिफोर इट रन, सो नो टाइम इज वेस्टेड इन रिजॉल्विंग एनीथिंग एट द रन टाइम, ठीक है. लेकिन यहाँ पे रिजॉल्व हो रहा है अपार्ट फ्रॉम डायनेमिक बाइंडिंग, ये इस कंसेप्ट को नहीं कह रहा हूं मैं, मतलब मोस्ट ऑफ द थिंग्स, ठीक है. इंटरप्रिटेशन जहां पे हो रहा है वहां पे तो पार्शियल चीजें पुश हो जाती है ना रन टाइम के लिए. तो जावा ने क्या करा, विद टाइम इट स्टार्टेड टू फिगर आउट टेक्निक्स टू मेक श्योर दैट द टेक्निक्स विच आर पॉसिबल टू चेक एट द कंपाइल टाइम इटसेल्फ प्रोवाइड सच फंक्शनैलिटीज और फीचर्स सो दैट इट गेट्स डन ओवर देयर इटसेल्फ. और जब वहां पे हो जाएगा तो फिर रन टाइम पे कम से कम बोझ पड़ेगा, ठीक है. तो इस टेक्निक को यूज करके धीरे धीरे उसने लैंग्वेज को ऑप्टिमाइज किया. जो लोग आज भी लैंग्वेज ऑप्टिमाइजेशन वगैरह पे रिसर्च करते हैं वो इन चीजों पे आज भी उनको स्टडी करनी पड़ती है, ठीक है. तो यहां से कहानी समझ आई, यहां रोके आगे बढ़े. तो अभी तक हमने क्या इसमें क्या क्या डिस्कस करा है एक बार रिव्यू करो.
ओवरराइडिंग देख लिया हमने, स्टैटिक बाइंडिंग डायनेमिक बाइंडिंग का डिफरेंस देख लिया, ओवरराइडिंग में कौन सा मेथड कॉल होगा ठीक है वो देख लिया, पेरेंट क्लास चाइल्ड क्लास उसका चाइल्ड क्लास ये सब बना के देख लिया, इनहेरिटेंस देख लिया, एक्सटेंशन का मतलब समझ लिया, जैसे चाइल्ड क्लास एक्सटेंशन होता है वैसे पेरेंट क्लास को क्या बोलते हैं, जनरलाइजेशन बोलते हैं क्योंकि वहां कॉमन कोड होता है राइट। फिर हमने देखा कि लेफ्ट साइड में जो रेफरेंस वेरिएबल का टाइप है उसको हम सुपर टाइप देके किसी भी चाइल्ड क्लास की ऑब्जेक्ट से वो रिफर करा सकते हैं एट करंट टाइम राइट, वाइस वर्सा इज नॉट पॉसिबल ये भी हमने देखा। फिर हमने देखा कि जब हम रेफरेंस वेरिएबल हम यूज करते हैं पेरेंट टाइप का देन वी आर रिस्ट्रिक्टिंग आवरसेल्फ टू ओनली द कॉन्टेक्ट दैट इज डिफाइंड इन द एनिमल इन द पेरेंट क्लास ठीक है, यानी कॉन्टेक्ट का मतलब मेथड्स एंड वेरिएबल्स जो पेरेंट क्लास के अंदर मौजूद है वो चाइल्ड क्लास को उस कंडीशन में नहीं देखेगा, ओवरराइडिंग के कंडीशन में ऑब्जेक्ट को देखेगा रन टाइम पर, लेकिन यहाँ पे रिजॉल्व करने के लिए कौन सा मेथड हमें कॉल करना है वो सिर्फ रेफरेंस वेरिएबल को देखेगा, रेफरेंस वेरिएबल में जो जिस टाइप का रेफरेंस वेरिएबल है वही मेथड आप कॉल कर सकते हैं एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट इफ यू वांट टू टाइप कास्ट इट। फॉर एग्जांपल ये खत्म करके फिर फाइंड करता हूँ मैं, अभी तक तो यहाँ ठीक था कि फिश को मैं कह रहा था कि भाई फिश डॉट स्विम नहीं मिल रहा है मुझे राइट, अगर मैं इसको ऐसे करूँ पब्लिक है हाँ तब होगा फिश एफ इज इक्वल टू न्यू फिश अब कुछ चलेगा, उसमें इनहेरिटेड भी मिलेगा ये भी मिलेगा दोनों मिलेगा न्यू फिश, तो एनिमल क्लास के भी दोनों मेथड मिलेंगे फिश के भी मिलेंगे, एनिमल क्लास के भी मिल रहे क्योंकि यहाँ आपने क्लास बनाते वक्त कहा है कि इट इज एक्सटेंडिंग फ्रॉम द एनिमल क्लास तो वो दो ऑलरेडी आ चुके हैं नहीं नहीं भाई देखो वो अगर हमें करना होता तो हम इस पूरे डिस्कशन को इस लाइन में ले ही नहीं जाते ना कि अगर हमें फिश एफ इज इक्वल टू न्यू फिश करना होता तो हम पेरेंट क्लास का रेफरेंस वेरिएबल बनाने के डिस्कशन में जाते ही नहीं, अभी तो हमें ये फिगर आउट करना है कि अगर हम सुपर टाइप का रेफरेंस वेरिएबल बना रहे हैं तो हमें बेनिफिट क्या मिलेगा फ्यूचर में हम वो देखना चाह रहे हैं है ना, तो बेनिफिट से पहले हम लिमिटेशन देख रहे हैं ठीक है। अभी क्या बात है कि स्विम मेथड जो है एक्सटेंशन है फिश क्लास का, ये एनिमल क्लास का पार्ट नहीं है, तो जब हमने इसको क्या करा कि फिश डॉट इस पे रन करना चाहा तो हमें ईट मिलेगा मूव मिलेगा बट स्विम नहीं मिलेगा, ईट मूव कहाँ से आ रहा है एनिमल क्लास से आ रहा है, फिर भी अगर हम जबरदस्ती चाहें कि ये काम करे इस पर मेथड तो हम एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे आप एक ब्रैकेट डालो इसको बोलो बताओ एक्सप्लिसिटली कि भाई तुम इसको फिश समझ रहे हो, फिश जो वेरिएबल है वो फिश उसको एनिमल समझ रहे हो लेकिन वो एनिमल नहीं है वो क्या है फिश है, जब आपने इसको बता दिया तब इस पूरी चीज को आप लीजिए ब्रैकेट में ठीक है, अब ये फिश में एक्सप्लिसिटली कन्वर्ट हो गया टाइपकास्ट हो गया, इसको बोलते हैं एक्सप्लिसिट टाइपकास्ट, इसके सिमिलर इम्प्लिसिट टाइपकास्ट होता है वो क्या होता है इम्प्लिसिट मतलब जो अंदरूनी अपने आप हो जाए, एक्सप्लिसिट मतलब यहाँ आपको अलग से बताना पड़ रहा है ना, इम्प्लिसिट का मतलब अगर आप लॉन्ग अगर आप इंटीजर को लॉन्ग वेरिएबल में डालना चाहें डाटा टाइप डिफरेंट है लेकिन वेरिएबल साइज की कैपेसिटी सेम है टाइप सेम है मतलब दोनों नॉन डेसिमल नंबर्स हैं तो क्या होगा अपने आप को इम्प्लिसिटली उसको छोटे बकेट से उठा के बड़े बकेट में डालने में कोई दिक्कत नहीं है, उसको हम बोलते हैं इम्प्लिसिट कास्ट IMPLICT इम्प्लिसिट कास्ट, दिस इज व्हाट वी कॉल एज एक्सप्लिसिट कास्ट ESPLICT एक्सप्लिसिट कास्ट ठीक है। अब यहाँ पे डॉट ऑपरेटर लगाओ देखो, अब यहाँ देखो स्विम मेथड दिख रहा है आ गया ना, तो यू कैन स्टिल कॉल एन एक्सटेंडेड मेथड प्रोवाइडेड provided you are typecasting, क्या नाम है बेटा तुम्हारा क्या नाम है हाँ।